ये सर जी एक हम आज क्या नाम है एक जीपीयू को रिवाल करेंगे। ठीक है, ये मेरे पास 1660 सुपर का जीपीयू है। ठीक है, मैंने इसकी बाल वगैरह बनाई हुई है। और ये मेरा प्री हीटर लोसा मैकेनिक कंपनी का, और ये मेरा जीपीयू है। ये है, मैंने ये ऑन कर दिया और मैंने इसका 170 टेम्परेचर मेल्टिंग पॉइंट रख दिया है। ये हम इसे रिवाल करने की कोशिश करेंगे।